वॉशिंग मशीन का फूल आपने पहले उतार लेना है। फूल उतारने के बाद अब आपने इसका ये चक्का, जिसे बाज़ार में इस नाम से पुकारा जाता है, यानी कि आपने इसका रूटर निकालना है। रूटर निकालने के लिए 4 बोल्ट लगे हुए हैं, ये आपको ओपन करने होंगे और ये 13 नंबर स्पैनर से बड़े आसानी से ओपन हो सकते हैं। फ्रंट से अगर ओपन हो जाए तो ठीक, नहीं तो आपने मशीन की बैक साइड से इन्हें ओपन कर लेना है। बैक साइड पे ओपन करने के लिए सबसे पहले आपने ये पुली जो है इसे निकाल लेना है। इस पुली पे भी 13 नंबर का स्पैनर लगेगा और इससे आप लूज़ कर लेंगे। और साथ ही बेल्ट अटैच होगा, वॉशिंग मशीन बेल्ट जो मोटर के साथ कनेक्टेड है, उसको आपने खोल लेना है। ठीक है, आप थोड़ा सा बेल्ट को प्रेस करके जब ये पुली को घुमाएंगे तो बेल्ट आपका जो है वो लूज़ हो जाएगा, नीचे गिर जाएगा। उसके बाद आपने ये पुली को खींच के निकाल लेना है और नीचे ये इसकी अपना पैकिंग, जिसे मार्केट में टिक्की के नाम से जाना जाता है, टिक्की के ऊपर ये 4 नट लगे हुए हैं, ये आपने खोल लेने हैं। ये 13 नंबर स्पैनर से ही खुलते हैं, तो इसको आपने पहले स्पैनर से खोल लेना है। ये जब खुल जाएं तो ये थोड़ा हार्ड हो सकते हैं। हार्डनेस को आप दूर करने के लिए इस पर थोड़ी सी हैमरिंग करेंगे तो फिर ये टिक्की बाहर निकल आएगी। प्रेस की वजह से ये टिक्की बाद दफ़ा टूट भी जाती है, तो उसका कोई मसला नहीं है। आपने वैसे नई टिक्की लगानी होती है। जब भी ये मरम्मती का काम करें तो ये टिक्की और इसकी ये जॉइंट गैस्केटें ये हमेशा नई डाल दें। ठीक है, अब इसको थोड़ा सा हम हथौड़ी की मदद से थोड़ी इसकी बिल्कुल ही आहिस्ता से हम हैमरिंग करेंगे ताकि ये निकल सकें, और हम इसे अब फ्रंट से निकालेंगे। अब फ्रंट पे ये हम पहले स्पैनर से थोड़ा सा इसे लूज़ करने की कोशिश करेंगे तो ये बड़े इजीली घूमना शुरू हो जाएंगे, और इस तरह आहिस्ता आहिस्ता आपने ये चारों नट इसके खोल लेने हैं। जी, ये बोल्ट हमारा पहले एक खुल चुका है, ये दूसरा, और इस तरह ये चारों जो है बोल्ट हमने खोल लेने हैं और फिर हमने ये अपना रूटर चक्का ये निकाल लेना है। इस तरह हम खुद ये घर पे काम कर सकते हैं। और ये देखें जी, ये खोलने के बाद ये मशीन की हालत है, तो इसमें ये सर्फ और ये मिट्टी, रस्ट, ये सारा जमा हुआ है। इसकी वजह से मशीन हमारी स्लो भी थी और ये इसके ऊपर जो फूल है वो भी इसे टच कर रहा था।